जन्नत के 8 दरवाजे खुल जाते हैं अगर कोई शख्स इस दुआ को पढ़ लेता है। हदीस में आता है जिसका मफहूम है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स वुजू के बाद इस दुआ को पढ़ लेता है तो उसके लिए जन्नत के 8 दरवाजे खुल जाते हैं, फिर वो जिस दरवाजे से चाहे दाखिल हो। लेकिन जानने से पहले इस वीडियो को जरूर शेयर करिए। अगर कोई आपकी वजह से पढ़ेगा तो यही दुआ आपके लिए सदका जारिया बन जाएगा। और कॉमेंट में माशाअल्लाह जरूर लिखें ताकि आपको डबल सवाब मिले। वो दुआ ये है, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। तो शेयर कर दो, हो सकता है